नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रोज़ी मेहता आज आपके लिए ट्रीटमेंट लेकर आई हूँ। वो है कफिंग विद म्यूकस। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आती है तो आप इसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। बोथ स्मॉल फिंगर पिथ जॉइंट 247 सीडेट 056 टोन। ट्रीटमेंट है बोथ स्मॉल फिंगर पिथ जॉइंट 247 सीडेट 056 टोन। ये अगर आप रेगुलर ट्रीटमेंट करते हैं तो आपकी ये जो बलगम की प्रॉब्लम है, खांसी के साथ जो बलगम आती है, वो धीरे धीरे बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, नेक्स्ट ट्रीटमेंट लेकर आऊँगी। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।